अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं 375 फॉर सेल। इधर अभी ये कराने तो मालिका ने फ़ोन नंबर ही देने हैं तो उनकी कीमत ही दसने हैं जी। टायरां की कंडीशन है जी, देख सकते हो। सीट तो नज़र मार लो ते रिमां की हालत है जी। ये रिमां की हालत वेख लो जी। 2010 मॉडल है जी। बाकी आप पल्ले तो नज़र मार लो। आ फ्रंट जाली ते मत छत्ते चेक कर ले जी। तो दूसरे रेम्बो गए टायर HAC कलर है जी। शो बिल्कुल जीरो पई है, मालिका ने ला के रखी हुई है। बाकी कलर थोड़े अक्खी ने सामने जी। चेसी दे इंजन वगैरह बिल्कुल फुल टाइट है, कोई कम नहीं होने वाला जी। पंप की तसल्ली ते जी। आ डैशबोर्ड तो नजर मार ले। ते दूसरे रेम्बो टायर वेख ले जी। बेदाग रिम पैन है, चार है। तो बैक ही से ते चलने तो बैक ही से ते चिनकानी लगी हुई जी। बाकी ट्यूबा तो नजर मार ले जी। बाकी अब चलने शो हाल ते शो वेख सकते हो जी। 375 दी शो है। फ्रंट सीट लगी गई है, छत लगी हुई है जी। ये तो नाल मिल सी जी। बाकी टायरां की तसल्ली कर ले उत्तों किन्ने आने बनते। उत्तों शो वेख सकते हो, फ्रंट मत्था वेख सकते हो जी। अब पल्ले वेख लो जी, दूसरी साइड तो चंगा ही पहने। तो मालिका ने नंबर बाजी तो डिस्क्रिप्शन ही मिल वैसी जी। गेयर बक्स से तो नजर मार ले जी। डिमांड बिल्कुल मुनासिब है जी। 8,30,000 रुपये की डिमांड है। तो मालिका ने नंबर तो डिस्क्रिप्शन ही मिल वैसी थी, मौके ते आप जाके वादा घाटा कर लवे जी। जो भाई साढ़े चैनल ते नवे हैं वो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, दिए गए घंटी के निशान को दबाना ना भूलें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहले पहुंच सके जी। बाकी आप तसल्ली कर ले जी, बातें जी तो आवाज़ सुना देने हैं जी। तो वीडियो लाइक लाजमी कर दिया जी। अब चलने जी आवाज़ तो सुनने हैं जी। ये आवाज़ सुन लगा जी।